आज सोमवार सापर दर्शन होती। हे एवरीवन मु हूँ चिक्की जे कि बहुत गोटे छोट यूट्यूबर। गाधुआ फाधुआ सारिकी सका ठाकुर पूजा सारिदेली देखला बेलू मीशोरू 2टा पार्सल मो पाखक चली आसी जोटा कि मुझे अर्डर करी। ए रबर बैंडटा तो भल अच्छी 105 टकर किंतु ये जो पापसटा मुझे अर्डर करी 4 पीस सेटटा 200 टकर बहुत ही फालतू क्वालिटी अच्छी। याठू तो भल मॉल रे 30-40 टकर बहुत भल क्वालिटीर मिल जाऊँगी। बहुत ही घटिया क्वालिटी अच्छी। रिटर्न करबी ना कौन बुझीपारूनी। तापर सांग मैंने दिन बेल रोसई कम लगी पड़ी कहीं रोसई जी कम मत ही करने पड़े। मो माँ देह भल रुए तो से अधारू अधिका कम मत ही करने पड़ी था। आज रोसई भाविली कोबीटा तरकारी कर कषा टाइप्र कि ना आज भाविली चिली टे करके खाइबी। मुझे रोसई करी कि मोर रोसई घरटा पूरा भिणी भुणा पूरा यात्रा हो जाए। डालमा टे भी बनईदेली मुझे एत ही मोटी हो जाऊँगी भाविली डाइटिंग करी। दिन दिहिपर रुटी चिली कोबी आउ काकुड़ी सालाड एतिकी ही मुझे खाऊँ कहीं बहुत ही मोटी हो गली धीरे धीरे से मत खाଇବା पीबार बहुत देखी चाहिए रही पड़ो। चिली चिकेन तो बहुत ही टेस्टी थी बहुत ही बढ़िया लगुला। खाଇବା समय मुझे देखली पारा मान को भी मुझे खावाई दूसरी भात तो से टाइम पारा मैंने कहीं स्टेच्यू पलटि गले न खाई देखला बेलू साप बाहरी आसी। आज साप को देखुं से साप को आम खेदे नेलु घर। संध्या समय बाहरी पलु आज चंपा ड्रेस पीसटा मुझे आनी देवी टेलर पाखे कही मत समय ही मिल नाला। ये हाथी भी बाहर से मुझे जाऊनी एका स्कूटी रे। आज बहुत साहस करके गली। आम पहुँची गलु पार्लर पार्लर पहुँची जा सारिकी से हेयर स्पा आउ आईब्रो सब बन नेलु। मु पापाली आम जाइलु कंप्लीट काम सरला हेयर स्पा सरीगला। आम घर को रिटर्न चली आसलु। जदि मोर ये ब्लॉग टी भल लगे लाइक कमेंट निश्चय करेंगे। रही जय जगन्नाथ।